दिखाएंगे ट्रे का बैंड कैसे होता है। ये रहा हमारा मेज़रमेंट, आपको मेज़रमेंट दिखाते हैं। अभी हम लोग 110 पे पहला मार्किंग मारेंगे, फिर 20, फिर 20, मतलब टोटल सेंटर का रहेगा 40 mm। ये रहा हमारा मेज़रमेंट। अभी हम लोग कटिंग करेंगे। बैंड होता है वो आपको दिखाते हैं। जैसे अगर मैं कंटिन्यू बनाता रहूँ तो बहुत लंबी हो जाएगी, इसके लिए हम लोग को थोड़ा थोड़ा करना पड़ रहा है। यहाँ से बैंड हो जाएगा, बैंड दिखाता हूँ आपको। ये रहा हमारा बैंड। अभी इसको हम लोग वेल्डिंग मारेंगे। ये भी देखना बहुत ज़रूरी है, दोनों का सेम मेज़रमेंट होना चाहिए। ये जो हमारा 110 से बैंड हुआ ना, जहाँ से कटिंग किया वहाँ से, और ये सेम टू सेम मेज़रमेंट होना चाहिए। अभी हम लोग वेल्डिंग का काम चालू करते हैं। आ गया पावर सप्लाई। आपको वेल्डिंग दिखाते हैं। इधर भी देख लेना ज़रूरी है। पूरा फिनिश वेल्डिंग कर देंगे। उसके बाद फिर इसकी घसाई होगी। फिनिश करने के बाद फिर इसको हम लोग फाइनल पॉइंट आपको दिखाते हैं कैसा दिखेगा। अब इसकी घसाई होगी। ये रहा हमारा पेंट मारना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका क्वालिटी दिखता है। करवा देते 4 लाख के अंदर में। बड़ा महंगा बना रहा कैसा लगा ये वीडियो आप लोग बताएं। अगर आपको कुछ ऐसा लगता है कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए